सो हेलो गाइस, वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। भाई आज हम लेकर आ चुके हैं कॉस्मिक बाइट का हेडफोन। इससे मैंने 7 दिन पहले इसकी एक वीडियो बनाई थी जिसमें मैंने आपको बताया था कि ये हेडफोन बहुत ज़्यादा लचीले है, इसकी माइक की क्वालिटी और आपको मैंने इसके डिवाइस के बताया था इसका डिवाइस कितने mm का है। तो भाई आज हम 7 दिन बाद इसका रिव्यू लेकर आए हैं। हम इसे बताएंगे भाई एडवांटेज एंड डिसएडवांटेज दोनों के बारे में बात करेंगे। तो चलो भाई देखते हैं। और पहले मैं आपको बता दूँ भाई ये लुक वाइज मेरे को बहुत ज़्यादा अच्छे लगते हैं, पर जब इसको हम पहनते हैं मतलब कुछ ज़्यादा ही बहुत ज़्यादा बड़े बड़े लगते हैं। तो पहले डिसएडवांटेज तो ये है कि आप कहीं पे भी इसको बाहर ले जाके नहीं पहन सकते। तो मतलब बाहर ऐसा लगे कि कोई जोकर आ चुका है, कोई कॉल सेंटर से उठ के आ गया है। तो पहला डिसएडवांटेज में ये है। एडवांटेज एक भाई इसकी साउंड क्वालिटी और बेस की बात करें तो साउंड क्वालिटी और बेस और दोनों ही बहुत ज़्यादा तगड़े हैं। तो मैं रेकमेंड करूँगा कि भाई इसकी साउंड क्वालिटी आप ले सकते हो, बहुत ज़्यादा बढ़िया है। और तीसरी बात है कि भाई ये हेडफोन टूटते नहीं है, बड़े लचीले हेडफोन है, तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। और साथ ही इसके अंदर आपको 40 mm का डिवाइस मिल जाता है जो कि और भी ज़्यादा बढ़िया है मेरी तरफ से। तो यहाँ पे आपको कॉस्मिक बाइट का लोगो मिल जाता है, यहाँ पे आपको पूरा नाम मिल जाता है और साइड में आपको माइक मिल जाता है जो कि एकदम फ्लेक्सी है। क्या क्या तो बात करते हैं भाई। देखो ये वाटरप्रूफ नहीं है और आप सोचें कि ये वाटरप्रूफ तो वाटरप्रूफ नहीं है, क्योंकि अभी तक बहुत ही कम हेडफोन है जो वाटरप्रूफ निकले हैं, तो उनमें ये हेडफोन नहीं आता। और सो गाइस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको कहना चाहूँगा अगर आप इस चैनल पे नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और वीडियो को लाइक कर देना अगर आपको अच्छी लगती है तो। सो गाइस अब ये मेन डिसएडवांटेज कुछ लोगों को लग सकता है, कुछ लोगों को एडवांटेज लग सकता है। मैं एवरेज में गिनूँगा इसको। तो पहली दिक्कत ये कि अगर जो इसकी साउंड क्वालिटी है भाई, साउंड क्वालिटी थोड़ी कम है, जिसके कारण अगर आपको कोई पीछे से आवाज़ ही मारता, अगर चीख के मारता तो आपको सुनाई दे जाएगी। पर अगर दूसरे जो ईयरफोन्स वगैरह होते हैं उनमें भाई आपको बिल्कुल ही आवाज़ सुनाई नहीं देगी, बस आपको अपनी सॉन्ग की आवाज़ सुनाई देगी। दूसरा ये इसमें बेस तो बहुत तगड़ा, पर साउंड क्वालिटी कम होने के कारण से कभी बेस का पता नहीं चलता, बेस आया नहीं आया। वैसे जहाँ तक मैंने सुने तो बेस वाले सॉन्ग में सुने तो उसमें मेरे को एकदम बढ़िया लगा। और आज मैं आपको एक फैक्ट देना चाहूँगा कि अगर आप कोई भी ईयरफोन हेडफोन वगैरह कुछ लेते हो तो कभी भी न्यू सॉन्ग मत सुनना, हमेशा कोई पुराने ओल्ड सॉन्ग सुनना, क्योंकि पुराने ओल्ड सॉन्ग में कोई ज़्यादा तगड़ी एडिटिंग नहीं की जाती जिस कारण उसमें पता चलता है कि ईयरफोन्स की वॉल्यूम वगैरह कैसी है। सो गाइस अब हम बात करने वाले इसके कंट्रोलर की। तो भाई इसमें आपको पहले वॉल्यूम जो है वो आपको फ़ोन में ज़्यादा वॉल्यूम करनी पड़ेगी, उसके बाद आप यहाँ से कम ज़्यादा कर सकते हो। और दूसरा वर्किंग सिस्टम यार इसका बहुत ज़्यादा तगड़ा है। मतलब मैंने सोचा है कि मैंने अपने पहले फ्रेंड को फ़ोन किया, फिर मैंने यहीं से माइक ऑफ किया तो भाई वो ऑफ हो गया, उसको बिल्कुल सुनाई नहीं दिया। क्योंकि कई चीज़ों में होता है कि बस एवं ड्रामे के लिए दिया जाता है तो वो कभी कभी वर्किंग नहीं करते, पर ये एकदम प्रॉपर वर्क करता है। मेरे को बहुत ही अच्छा लगा ये। और अभी तो फिलहाल इसका मैंने माइक ऑन कर रखा है। और दूसरी डिसएडवांटेज इसमें यह है कि यार जहाँ पे जब यहाँ पे दो जॉइंट आ रहे हैं ना तो कई बार होता क्या है टूटने के चांसेस रहते हैं। सो गाइस ये जो वायर है टेंगल फ्री वायर है, मतलब कि उलझेगी नहीं। अगर जो नॉर्मल लीड वगैरह होती है वो उलझ जाती है, मतलब जिस कारण आपको 10 घंटे तो सुलझाने में लगता है कि भाई पहले इसको ऐसे निकालो फिर ऐसे निकालो। सो गाइस अगर मैं बात करूँ कि आपको 2021 में बाय करने चाहिए या नहीं, तो मैं कहूँगा हाँ भाई बाय कर लीजिए। उसका ऑफर यार बहुत ज़्यादा सही चल रहा है, आपको नीचे में लिंक दे दूँगा। 750 भी कम में आपको मिल रहा है हेडफोन, जो कि बहुत ही ज़्यादा बढ़िया है। तो आपको नीचे लिंक मिल जाएगा, साइड में आपको दिख जाएगा कितने प्राइस का ये। तो चलो भाई आगे बढ़ते हैं। सो गाइस आपको फ्लिपकार्ट में इससे बढ़िया हेडफोन मिल जाएगी, जिसमें डे आपको इससे भी बढ़िया मिलेगी। और इससे मतलब अच्छे हेडफोन है बहुत ज़्यादा, कंप्यूटर के लिए भी और फ़ोन के लिए भी तो आप ले सकते हो। पर कभी भी RGB लाइट वाले हेडफोन मत लेना। तो चलो गाइस आज के लिए इतना ही। मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय एंड प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना।